तो गाइस आज एक भाई का कमेंट आया है कि भाई तुम अपना पैरट को कभी छोड़ते नहीं हो। तो भाई मैं अभी इस वीडियो में पैरट को छोड़ के दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखो, अभी हम पैरट को छोड़ रहे हैं, ठीक है। देखो तो फाइनली गाइस हमारा मिठू वापस आ गया। आप लोग कह रहे थे कि मिठू वापस नहीं आता है, ठीक है, आ गया वापस। और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए।